नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल में आपका फिर से स्वागत है। दोस्तों, बदलते मौसम में अक्सर लोगों को खांसी जुकाम व नज़ला हो जाता है, जिसके इलाज के लिए ज़्यादातर लोग डॉक्टर के पास जाते हैं। जबकि कई डॉक्टर कहते हैं कि यदि दवाई ना भी लें 4-5 दिन में आम फ्लू ठीक हो जाता है। लेकिन कभी कभी खांसी जुकाम लोगों को सांस लेने में परेशानी, कई बार रात की नींद खराब होती है। दोस्तों, यदि आम खांसी जुकाम हो, उसका सटीक इलाज आपकी रसोई में उपलब्ध है। बस आपको आधा इंच अदरक का टुकड़ा लेना है और उसे बारीक घिस करके का रस निकाल करके किसी बर्तन में रखें। दोस्तों, फिर इसमें 1 चम्मच शहद मिला करके कुछ देर तक मिलाएं। भूखे पेट पिएं और आधा घंटे तक कुछ न खाएं। सुबह शाम पी सकते हैं। लगातार 5 दिनों तक पीने के से बरसों पुराना नज़ला, खांसी जुकाम गायब हो जाएगा। साथ ही आपके बदन, घुटनों में व अन्य जगह कहीं भी दर्द है वो भी गायब हो जाएगा। दोस्तों, रात को बहुत अच्छी नींद आएगी